थैंक यू दोस्तों, कैसे हो? मैं राजेंद्र कुमार, आपका दोस्त। आप सब ठीक अच्छे होंगे। आपके लिए ये वीडियो है दोस्तों। ये है लाइन इन। लाइन इन में ये पिन लग रही है। लाइन आउट ऊपर है, लाइन इन नीचे है। यह है पर एम्पलीफायर आउट, ये है ऑक्स 1 ऑक्स 2। और ये लीड मेजरमेंट लगा देता हूँ, अब लगा दिया मैंने। ये आहूजा का 250 वाट एम्पलीफायर है। ये इसकी ऑडियो की लीड है। एम्पलीफायर ऑन है। और ये देखना है, ये मास्टर वॉल्यूम फुल है। इसको फुल कर दिया है। और ये इस पे बास ट्रेवल का कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, इसका काम ही नहीं कर रहा है। इक्वलाइजर काम नहीं कर रहा है लाइन इन पर, बहुत कम। देख लेना, अब लगा दिया मैंने। ये पर एम्पलीफायर है, ये है ऑक्स 1, इसके नीचे ऑक्स 2 है। अब इसकी क्वालिटी देखना एम्पलीफायर की। ये लगा दिया पिन। और ये ऑक्स का वॉल्यूम 4 नंबर। इसको हम 4 नंबर रखेंगे। सेंटर में भी कर सकते हैं। ये फुल कर दिया है, इस वॉल्यूम को फुल कर दे। और मास्टर, ये बास ट्रेवल देखो, ये देखो, ये फुल काम करेगा। इक्वलाइजर फुल काम करेगा। ऑक्स में लीड लगाने से इक्वलाइजर फुल। ऑक्स को भी सेंटर में रखो आप 5 नंबर। वॉल्यूम को आप 6 नंबर कर सकते हैं। मास्टर को 6 नंबर करो या 5 नंबर करो। इक्वलाइजर, बेस, अब बेस आप अपने स्पीकर के हिसाब से रख सकते हैं। 3 4 5 नंबर लग कर 3 4 नंबर 5 नंबर लग दोनों सेम रख सकते हैं बस ट्रेबल।